बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त सा एक टोटका लेकर आई हूँ, क्योंकि जैसे ही सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं तो हमारे बच्चे जो है बीमार हो जाते हैं, उन्हें चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है और इसलिए उनके सीने में से खड़खड़ की आवाज़ आती है और ना ही वो पूरी रात खुद सोते हैं और ना ही माओ को सोने देते हैं। तो ये जो आपके साथ आज मैं टोटके शेयर कर रही हूँ, ये हमारे घर में ही रेगुलर मौजूद होता है। कोई इतना महंगा भी नहीं है, हम बहुत ही आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आप जब ये जो टोटका यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपकी जो सर्दियां हैं बहुत ही सुकून से गुजरेंगी। तो बगैर देर किए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैंने कुछ चीज़ें ले ली हैं जो कि हमारे घर में बहुत ही इजीली मौजूद होती हैं। तो यहाँ पर जी मैंने लिया है, पहले तो हमने ले लिया है काली मिर्च। ये ज़्यादा नहीं जाएगी लेकिन आपको दिखाने के लिए मैंने ये डाली है। और दूसरा लेंगे जी हम अदरक का टुकड़ा, और ये है मेरे पास शहद। चाहे छोटी मक्खी का हो चाहे बड़ी का हो, लेकिन ये तीन चीज़ें हमने लेनी है। और ये जो अदरक है ये 1 इंच का टुकड़ा है। तो ये देखिए, इसको आपने चाहे कूट लेना है चाहे इसको कद्दूकश करके, इसका हमें पानी चाहिए तकरीबन 3 से 4 ड्रॉप चाहिए। इनको हमने जो है चूल्हे के ऊपर गरम कर लेना है। और जब हल्का सा ऐसे गरम होना स्टार्ट हो जाए तो इसके अंदर जी हमने शामिल कर देना है 1 टीस्पून शहद का। हमने ज़्यादा नहीं शामिल करना। ये देखिए, अदरक का जो पानी लिए है वो भी थोड़ा सा है और 1 टीस्पून के करीब हमने इसमें शहद शामिल कर देना है। तो जब ये दोनों चीज़ें थोड़ी सी गर्म हो जाए, फिर इसके अंदर जी 1 चुटकी के बराबर हमने जो है काली मिर्च शामिल कर देनी है और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। ये जो है जी इतना की पावरफुल है ना, जैसे ही आप बच्चों को देंगे तो उनकी जो छाती सीना जिसको हम कहते हैं, बहुत खड़खड़ की आवाज़ आती है, उनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है। तो ये आप बच्चों को दें। इनको जी बड़े भी ये चीज़ जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है जैसे ही सर्दियां स्टार्ट होती हैं बड़े और बच्चे सारे ही बीमार हो जाते हैं। सबसे पहले गला ख़राब होता है और फिर चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है। तो आप ये उन्हें दें। जो 6 माह के या उससे कम बच्चे हैं तो आप उसको थोड़ा सा फिंगर के साथ जो है उसको चटा सकते हैं। तो इसको ज़रूर इन सर्दियों में आजमाइएगा ज़रूर। इंशाल्लाह ताला आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा और आपकी सर्दियां जो है सुकून से गुजरेंगी। उम्मीद करूँगी आपको आज की ये जो मेरी वीडियो है अच्छी लगेगी। तो चलती हूँ, मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।